तो दोस्तों इसको अच्छे से रेगमाल से क्लीन कर लेना है हमें। क्लीन करने के बाद इसमें हम ग्रीस लगाएंगे अच्छे तरीके से ताकि ये स्मूथ हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो क्या होता है ग्रीस लगाने से एकदम इसमें चिकनाहट आ जाती है और ये अच्छे तरीके से काम करता है। तो इसमें दोस्तों हमें भर के ग्रीस लगाना पड़ेगा कुछ इस तरीके से ताकि ये अच्छे से काम करे। इसमें भी लगाएंगे सेम इसी तरीके से। क्या होता है दोस्तों, ये काफ़ी टाइम से इसमें पानी वगैरह जम जाता है तो ये रस्ट के रूप में एकदम ब्लॉक कर देता है इसको, और हमारा शॉकर पूरा अच्छी तरीके से काम नहीं करता है। तो इसलिए दोस्तों इसको रिपेयर करवाना या इसमें टाइम टू टाइम ऑयलिंग करना ज़रूरी होता है। तो देख सकते हैं दोस्तों इसमें ग्रीस लग चुका है। ग्रीस लगने के बाद जो इसका दूसरा पार्ट है इसके अंदर भी हमें ग्रीस भर देना है। तो हमें उंगली से इसके अंदर भी ग्रीस भर देंगे ताकि इसके अंदर भी चिकनाहट आ जाए और अच्छे से काम करे। जहाँ तक आपकी उंगली जा रही है तो उंगली के द्वारा इसमें आप ग्रीस लगा सकते हैं अच्छे तरीके से।